लूँ 30,000 वाला 40,000 वाला, वो आपको मतलब कुछ ना कुछ तो कर देगा। लेकिन आप अगर जैसे आंखों की बीमारी आती है, और ये सारे अडल्ट पेयर हैं या बटे हैं? सब अडल्ट है। आजकल मार्केट से बिल्कुल शांत हो गए, पहले तो आप काफी सारे लेके आते थे। आप अभी 60 हो गए। जावा जो है पहले आपकी काफी लंबी लाइन होती थी। पांच फटिया आप अल्बिनो के ब्लैक आइज के दाने लाए और रेड आइज के क्या रेट रखे हैं आपने ब्लू बर्ड स्नाटा के और जावा के? सर 4,800। 4,800। ये एग्जीबिशन के लाते हैं। अच्छा। ये यूके लाइन के लोकल है। का प्यारे ब्रीडर जोड़े हैं ये। इसके नीचे रेडाइस के येलो कलर के पूरे प्यार। आप पढ़ते हैं क्या? जी अच्छा, माशाल्लाह पढ़ते भी हैं, काम भी करते हैं साथ। अच्छी बात है। साथ ही गुलशन हदीद से आए हैं, इनको हमने कुछ बर्ड परचेज करके देने थे जो हैदराबाद से आया हूँ मुर्गा बेचने इधर लालू के 10 नंबर। तो आपने छोटे से बड़े किए? छोटे तो लगी है डाइट और जो है ना वो बहुत है। हाँ यार, आज गर्मी वैसे आज कम है आम दिनों के हिसाब से। वाली असील इसमें वो नहीं होती जो अंडे देती है डेली के आपका? 0342 इससे आगे जो इसमें है गोल्डन बॉक्स। वो दूसरे भाई के हैं। दूसरे भाई के क्या रेट रखा हुआ है इनका? 170 अगर यहाँ पे रखा हुआ है तो मैंने नहीं देखा ये इस तरह का रेट। पहाड़ी की सुने बैठी हुई है। डिमांड जो है 23,000 रुपए। कंफर्म ब्रीडर पे कंफर्म ब्रीडर है। फीमेल है मेरे पास 5 साल जो लेने आएगा तो समझ लेंगे नर। आप थोड़ा सा बताइए। मार्केट हर बंदे को यहाँ पर अली थे, अली को अली कहने वाले वली बन गए अली को, या अली काम करते हुए इतवार वाले दिन में यहाँ पे। और हरे तोते भी आप ही लाए जी। पहाड़ी का क्या रेट है? माशाल्लाह देखें निकाब पोश अच्छे साइजों में, अच्छे साइजों में। नाम है आपका? सर यार। कहाँ से आए सर यार आप? सर मैं नॉर्थ कराची। अच्छा, क्या क्या लेके आए आज? सर मैं कॉकटेल लेकर आया हूँ, डब लेकर आया हूँ अच्छा, और चावल लेकर आया हूँ। डब्स के क्या रेट हैं? सर डब के 500 पेयर में। और जावा के? सर 4,800। 4,800 4800। जी और उससे नीचे कॉकटेल रखे हुए हैं, कॉकटेल के क्या मांग रहे हैं? सर कॉकटेल के मैं मांग रहा हूँ 4500 रुपये पेयर। अच्छा, ये वाइट है अडल्ट पेयर है या पट्टे हैं? सर एडल्ट पेयर है। और उससे नीचे जो रखे हुए हैं? सर ये फीमेल से नीचे और सेकंड पोजीशन में मेल से। अच्छा, और इसमें चारकोल भी नजर आ रहे हैं मुझे। जी सर, तो उनके भी यही रेट है। 4000 का है अपना? 4,500। 4500। तो इसमें कुछ कमी पेशी हो जाएगी? जी सर इंशाल्लाह आपके चैनल की तरफ से कोई आएगा तो उसको कमी पेशी कर देंगे। आप अपना नंबर शेयर कर दें। सर मेरा नंबर है 03132704। और मेरी लोकेशन है नॉर्थ कराची। भाई क्या नाम है आपका? सर आज क्या लेके आए हैं? सर ये होगो रोमो है और कॉकटेल है, कुछ क्रीम थे कुछ सेल हो गए, बाकी ये पर्ल वगैरह है कॉकटेल में, और ब्लू का स्नाटा है नीचे। क्या रेट रखे हैं आपने ब्लू बर्ड स्नाटा के? ब्लू पसनाटा जो 4,000 का पेयर है, और जो कॉकटेल है इसके ये अडल्ट है या बच्चे का? एडल्ट है और रेडी टू ब्रीड भी है इसमें। अच्छा, ये आपके अपने घर की ब्रीड है? सारी घर की ब्रीड है। और इससे कॉकटेल जो है इसमें क्रीम जो है वो 2,000 रुपये दाना है, और बाकी जो है वो 1,800-1,500 रुपये दाना है। और ये भी बच्चे हैं या बड़े हैं? तकरीबन 4 से 6 महीने के दरमियान में। ठीक है। और इससे ऊपर होगोरोमो रखे हैं आपने? होगोरोमो है, ये मिक्स एज है, ब्रीडर भी है, नॉन ब्रीडर भी है और पट्टे भी है। 2,000 रुपये पर पेयर है। और इससे ऊपर वाले जो हैं? ये ऊपर सारे मेल है, नीचे से फीमेल है। ये भी आप अपने घर पे ब्रीड लेते हैं? सारी घर होम ब्रीड है। माशाल्लाह अच्छी ब्रीड है आपकी। और पहले तो होगोरोमो का रेट भी बहुत अच्छा होता था, अभी तो रेट भी काफी कम हो गया, जिस तरह आप बता रहे हैं 2,000 रुपये, वरना ये 5-5, 6-6 हज़ार रुपए के सेल हुआ करते थे। बिल्कुल सही कह रहे हैं, सेल किए भी है, मगर बहरहाल बस एक जैसा नहीं रहता। ये चीज डाउन हो रही है तो कोई और चीज अप हो रही है, तो बिजनेस का एक हिस्सा है। बिल्कुल, ये साथ साथ चलता रहेगा। आप अपना नंबर शेयर कर दें। 0321923409, अजहर नॉर्थ कराची। भाई क्या लेके आए आज आप? बस माशाल्लाह से यही वैरायटी लेके आता हूँ मैं इस वक्त। सबसे ऊपर पाइप के पेयर है मेरे पास बजिश के अंदर, वो 800 रुपये का पेयर है। फर्स्ट ब्रीड और ब्रीडर पेयर है उसमें। सेकंड डॉग के अंदर ये बजिश के, ये 700 रुपये के पेयर है, फर्स्ट ब्रीड और ब्रीडर पेयर है। ये किंग के पेयर है टीसीडी के अंदर, अंडर साइज के अंदर, 3500 रुपये का पर पेयर है। दोनों खाने में, जो ऊपर वाली रो में वो पेयर है, नीचे वाले में मेल है। इसके नीचे आ जाएंगे रेडाइस के पेलो के पेयर है, 1200 रुपये का पेयर है। इसके नीचे आएंगे 1,000 रुपये का पेयर है, ब्रीडर जोड़े हैं। इसके नीचे रेडाइस के येलो कलर के पूरे पेयर।
1000 रुपये का पेयर ये भी है। नीचे वाले सेकंड लास्ट पोर्शन के अंदर 1000 रुपये का पेयर है ये भी। लास्ट के अंदर मिक्स कैटेगरी है, अंडर साइज की फीमेल्स है, मेल है, 1500 रुपये और 300 रुपये। 500-600 रुपए का पेयर दे रहे हैं, तो आप ये 1000 रुपए का पेयर और 800 रुपए का क्यों दे रहे हैं? इसकी वजह यही है, सबसे पहले तो एक क्लियर ये करूँ, अभी एक कस्टमर मेरे पास आया, बोला यार उसने वहाँ से तो 500 रुपये के 2 तोते लिए हैं, जब उनके तोते मैंने देखे थे वो कंडम थे। जी मैं भी अभी देख रहा था कि वो जाली के अंदर लटक रहे थे, अजीब से उनकी हालत हुई। मुझसे पूछे सही है, मैंने कहा ये देखें खराब है तोता। मैंने कहा आप ये देखें केज के अंदर ये मेडिसिन लगी होती है, इसके अलावा ये देखें एक्टिव है बिल्कुल माशाल्लाह से। अभी ये दाना खाए हुए, सिर्फ सुबह का अभी दाना लगाया मैंने, पानी भी नहीं पिया, फुल एक्टिव हो जाएंगे। आके कोई इन्फेक्शन नहीं है, कोई वायरस नहीं होता इनको माशाल्लाह से, और गारंटी में देते हैं। ऐसा नहीं है कि जगह चेंज करके आप कस्टमर को मैं चीज़ बेच रहा हूँ, मेरी परमिट जगह यही होती है, 12 महीने में इसी जगह पे मिलूंगा। मैं तो यहाँ तक कहता हूँ अगर कोई प्रॉब्लम घर ले जाने के बाद भी ब्रीड ना करे तो वो मेरे पास आप लेके आ, मैं उसको चेंज करने का। अपना नंबर शेयर कर दें। कॉन्टेक्ट नंबर 0345600170, नाम अदिल, लोकेशन मेरी। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं भाई? ठीक है आप? शुक्र अल्लाह का एहसान है। आज आप अल्बिनो के ब्लैक आइज के दाने लाए हैं और रेड आइज के? अल्बाइनो के पेयर लाया हूँ आज, और स्प्लिट का भी पेयर लाया। ब्लैक आइज में स्प्लिट है ये? स्प्लिट है ये, एक ब्लैक आइज है, फीमेल है एक्स्ट्रा, और अल्बाइनो स्प्लिट का पेयर है। तो ये कंफर्म स्प्लिट है? ये कंफर्म है स्प्लिट। और आपके, मैंने आपसे पहले भी पूछा था कि आपके घर से आके भी कोई ले सकता है, वहाँ पे देख के भी ले सकता है? बिल्कुल। कहाँ रहाइश है आपकी? नेवर कॉलोनी। अच्छा, और आपने कितने वैसे पेयरों का सेटअप लगाया हुआ है वहाँ पे? पेयर का 36, 37, 38 तक तकरीबन हो गया माशाल्लाह। अच्छा, आप अपना नंबर शेयर करें। नंबर है 0311299185। क्या नाम है आपका? अनस नाम है भाई। अनस, आप ये घर की ब्रीड लाते हैं या खरीद के लाते हैं? सेल परचेज दोनों करते हैं, लेकिन हमारे पास ब्रीडर पेयर भी होते हैं, फर्स्ट ब्रीड के भी होते हैं। पेयर माशाल्लाह से हमारे अच्छे होते हैं। आप पढ़ते हैं क्या? जी अच्छा, माशाल्लाह पढ़ते भी हैं, काम भी करते हैं साथ। अच्छी बात है यार, अल्लाह बरकत दे आपके काम में। अच्छा, ये इसके बारे में बताएंगे क्या चीज़ है? पॉसिबल विलूट वैसर ये पार विलूट है। इनके पेरेंट्स जो है वो दोनों पार विलूट है। इंशाल्लाह इनकी जो ब्रीड होगी वो पार विलूट ही होगी। इसी पर पीस की जो डिमांड है 4000 रुपये। अच्छा, इससे नीचे आ जाए? इससे नीचे सर 3000 रुपये पर पीस डिमांड है, वो पसनाटा है। इसके अलावा फिशर ब्लू पर्सनाटर सिंपल है, यही कह रहे हैं? जी सिंपल है। फिशर जो है 3000 रुपये की डिमांड है सर। इसके अलावा यहाँ पे एक फीमेल पड़ी है, अल्बाइनो की स्प्लिट है, वो 5000 रुपये की दे देंगे वो। इसके अलावा भाई नीचे पार बिलू है, पार बिलू 10,000 रुपये पर पीस। यहाँ पे जो पार बिलू है वो 8000 रुपये पर पीस। अल्बाइनो रेड आई का मेल है, इसकी 8 से 10 मंथ जो है, 10 मंथ तकरीबन इसकी एज है, 18,000 रुपये इसकी डिमांड है। नीचे सर पार बिलू, पैसल पार बिलू और अल्बाइनो रेड आई का पेयर है। अल्बाइनो रेड आई का जो है मेल है और पैसल पार बिलू की फीमेल है। 30,000 रुपये इसकी डिमांड है। यहाँ पे आ जाए, मेल फीमेल है, रेड आई के ब्रीडर पेयर है, ब्रीड कर चुके हैं माशाल्लाह से, साइज आपके सामने। एक दाना जो है 20,000 रुपये इसकी डिमांड है। पार बिलू जो है पर पीस 10,000 रुपये। कॉमन डक 500 रुपये पेयर। आप अपना नंबर शेयर कर दें। 0345333385। और लोकेशन कहाँ की? 5 नंबर सिंधी होटल के दरमियान में, मदीना कॉलोनी। क्या नाम है भाई आपका? अली नाम है। अली भाई, कैसे हैं आप? शुक्र अल्लाह का। माशाल्लाह, पिछले बार भी आप इससे ज्यादा बर्ड लाए थे, अभी तो बहुत कम हो गए ये। तकरीबन निकल गए बर्ड्स। जी, हमारे काफी सारे दोस्तों ने भी हमें वैसे कॉलेज की थी कि हमें चाहिए, तो हमने रेफरेंस दिया था आपका। जी जी। तो आप बताएंगे कौन से दाने? आपने बताया था पिछली दफा कि रावलपिंडी जी आती है ये, तो क्या नाम है इनका? ये एग्जीबिशन के लाते हैं। अच्छा। ये यूके लाइन के लोकल है। सही है। हाँ, ये 2022 और 2023 के रिंग बर्ड हैं। 21 के भी हैं इसमें, कुछ फर्स्ट ब्रीड किए हैं और कुछ करेंगे। सही है। तो आपने क्या रेट रखे हैं इसके? ये 9,000 रुपये पेयर है और ये 12,000 रुपये पेयर है। साइज का फर्क है। बाकी एज का भी फर्क होगा थोड़ा? नहीं, एज का फर्क नहीं है। साइज इनके ज्यादा बड़े हैं तो इसलिए ज्यादा महंगा है। हेड का भी फर्क है और साइज का भी फर्क है। जैसे इनके हेड बड़े हैं तो इनके अलग प्राइस हैं, इनके हेड थोड़े छोटे हैं, इनके अलग प्राइस है। बाकी इनमें भी बड़े हेड के निकल जाएंगे अगर कोई आगे देखे तो। अब अपना नंबर शेयर कर दें। नंबर है मेरा 0311298681। लोकेशन है सोलियर बाजार। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और तो ये भाई खैरियत है? ठीक है।
जी अल्लाह का शुक्र, आप सुनाए ठीक ठाक है? लगा कर रहा हूँ खैरियत। आज क्या लेके आए हैं आप मार्केट में? आज मैं रोजी कोली ऑफलाइन, पैलेट ऑफलाइन और पेलो पैलेट ऑफलाइन, नीचे जो बत्तख हैं वो उसमें पैलेट ऑफलाइन, पैलेट और एक्वा पैलेट है। अच्छा, आप हमारे व्यूअर्स को ये बताएंगे कि ये आप जो नाम बता रहे हैं इनमें से कौन से हैं? ये जो दो रखे हुए हैं ये क्या चीज़ ये तो ब्लू ऑफलाइन है, नॉर्मल ऑफलाइन, ठीक है। अब नीचे वाले उसमें ये पैलेट ऑफलाइन है, ये येलो में, किसी का करेंगे? येलो में पैलेट ऑफलाइन है, ये पैलेट ऑफलाइन है, ये नॉर्मल ऑफलाइन है, ये नॉर्मल ऑफलाइन है, ये पैलेट है, ये ग्रीन ऑफलाइन सादा वाला है। ठीक है, और इसके अलावा ये जो पार ब्लू है, जी, और पार ब्लू में, और ये भी यूविंग ऑफलाइन है ग्रीन में, और ये ऑलिव कलर, और ये पिछली है ब्लू ऑफलाइन, मतलब ऑफलाइन में तो लिखा है मेल है, और ये ब्लू पिछली है, एक ये वाली और एक ये ऑलिव में, ये ऑलिव में और ये उसमें ब्लू पिछड़ी। नहीं, ब्लू नहीं, ये कहलाता है वो पिछली। अच्छा, नीचे वाले खाने में आ जाते हैं अभी? नीचे वाले खाने में एक्वा है, एक्वा पैलेट ऑफलाइन है, और ऑफलाइन है सादे वाले, येलो में भी, ग्रीन में भी है, और पैलेट ऑफलाइन भी। मतलब वो सारे मेरे घर के बच्चे हैं, ये भी मेरे घर के बच्चे हैं, ये सब मेरे अपनी म्यूटेशन है। तो ज़्यादा अभी लोग इतना जानते नहीं है एक्वा को, एक्वा पैलेट को, पैलेट ऑफलाइन को। ज़्यादा जैसे रिंग बर्ड में पैलेट ऑफलाइन है, एक्वा उसमें भी एक्वा आ गया है, लेकिन अभी हमारे यहाँ पे काम है। लेकिन हमने ये रोजी कोली में मैंने तकरीबन ये तैयार कर ली है, अब आगे देखें, अल्लाह बेहतर करेगा इंशाल्लाह जो भी। नहीं, माशाल्लाह ये ब्रीड आपकी बहुत अच्छी है और नायाब है, यहाँ पे होती भी कम है। अल्बिनो और ये पार्बलू वगैरह तो बहुत ज्यादा चल रहे हैं, मगर ये चीजें मैंने बहुत कम देखी है मार्केट में। तो ये आपने माशाल्लाह सारा खुद अपना सेटअप लगाया हुआ है? मेरा अपना सेटअप है, और मेरे घर के सारी ब्रीड मेरे घर की है। ये जो ऊपर पड़े हुए ये भी, ये तकरीबन सारे ब्रीडर पेयर हैं, तैयार हैं, और नीचे जो है ये तकरीबन 8 महीने के पट्टे हैं। और हमारे व्यूवर्स हैं कहते हैं कि यार कोई काम करने के लिए आजकल महंगाई के हिसाब से जो है वो कोई काम करने के लिए चीज हो, कोई ऐसी म्यूटेशन हो जिससे कुछ ना कुछ मिले, तो आप उनके लिए कोई ऐसा रास्ता भी बता सकते हैं कि यार कि अगर वो फार्म लगाना चाहें तो आप हेल्प करेंगे उनकी? देखें, मैं उनको ये बता सकता हूँ कि अगर उन्होंने पाले में, उनको पालना आता है तो इस वैरायटी में आए, वरना फिर वो पहले शुरू में पिंचों में और फिशर के अंदर और इन चीज़ों में आए, महंगी चीज़ों में डायरेक्ट नहीं जाए, ठीक है। पहले उनके एक्सपीरियंस लें, उसके बाद उसमें आए। अब पता चला आप उन्होंने पाले ही नहीं है और वो चाह रहे हैं कि महंगी में आइटम डाल लूँ, 30,000 वाला, 40,000 वाला, वो आपको मतलब कुछ ना कुछ तो कर देगा। लेकिन आप अगर जैसे आंखों की बीमारी आती है या दूसरे कोई मोशन में आ जाते हैं, गर्मी पड़ रही है, तो वो फिर संभाल नहीं पाएंगे। तो उनके लिए ज़रूरी है कि पहले वो सस्ती वाली वैरायटी को 2-4 पेयर करके डालें और उनसे ब्रीड लेके उनको एक्सपीरियंस लें, फिर आप ये इन वैरायटियों में जो ऊपर की वैरायटी है। अच्छा, एक बात रह गई बस कि आपने रेट नहीं बताया इनके। ये रेट देखें, ये जो सादे ग्रीन ऑफलाइन है ये तकरीबन 7,000 का पेयर है, और जो येलो में है पैलेट ऑफलाइन वो 10,000 का पेयर है, और जो एक्वा पैलेट ऑफलाइन है वो तकरीबन 22,000 का पेयर है पट्ठों में जो नीचे वाले खाने में। और उसमें ब्लू ऑफलाइन का पट्ठों में है वो 7,000 का है, बड़ा ब्लू ऑफलाइन 10,000 का है। इसमें ये पिछड़ियाँ जो है ब्लू, ये दोनों, ये पिछड़ी पड़ेगी 2,000 रुपये की, और हो सकता है ये B1 B2 भी हो, तो ये मतलब रेट के ऊपर बाद में जाके पता चलेगा, लेकिन ये ऑफलाइनों में से निकले हुए पार्बलू पेरेंट्स हैं और ऑफलाइन के हैं। आप अपना नंबर शेयर कर दें। 031125888640, इरफान नाम है, और अबुल हसन इस्पानी रोड, पैराडाइज चौक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाई क्या नाम है आपका? असलम नाम है मेरा। असलम भाई, आज क्या लेके आए हैं? अब मैं सिर्फ लेडी गोल्डन लेकर आया हूँ, यूरो लेकर आया हूँ, मिट्टू रिंग नेट का हैंड टाइम है वो, और बेंगलाई लेकर आया था। ये जो रिंग नेक का हैंड टेम दाना है, ये आराम से हाथ पे बैठता है या? बिल्कुल बिल्कुल आराम से हाथ में बैठता है, चेक कर ले, कंधे में बैठता है, मोटरसाइकिल पे घुमाए, भागता नहीं है, और काटता बिल्कुल नहीं? काटता भी नहीं। क्या प्राइस रखे हैं आपने इसके? 15,000 रुपये, लेकिन आपके चैनल के थ्रू 14,000 में दे दूंगा। अच्छा, इसके बराबर में जो है पिंचेस रखी हुई है मोटेशन, ये क्या रेट है? फिंच नहीं है, बेंगलाई है वो। ये बेंगलाई से क्या रेट है? बेंगलाई 1000 के हिसाब से दे रहे हैं, और ये आप आ जाए लेडी गोल्ड पे, जो कॉमन है वो 13,000 का, और लोटीनी जो है वो 17,000। और ये सारे अडल्ट पेयर है या कटे? सब अडल है, और यूरो आपको 3,000 के हिसाब से दे रहे जोड़ा। तो ये भी ब्रीड करता है ये? बिल्कुल पुष्टर करवाते लोग, जिस तरह बेंगलाइज करती है। जी जी जी। और इसके भी बना लेंगे? ये जावा है, सिल्वर जावा है और व्हाइट जावा है। सिल्वर जावा 8,000 का आपको पेयर पड़ेगा,
और वाइट वाला जो है आपको 7,000 का पड़ेगा। क्या आप अपना नंबर शेयर कर दें? 03153968 लोकेशन औरंगी टोल खलील मार्केट। शुक्रिया भाई। वालेकुम सलाम भाई। भाई क्या नाम है आपका? मोहम्मद रफीक। रफीक भाई क्या लेके आया है? जावा भैया सिफोन और वाइट। जावा आजकल मार्केट से बिल्कुल बंद हो गए, पहले तो आप काफी सारे लेके आते थे। आप अभी 7 हो गए। ट्रेडिंग सीजन की वजह से हाँ आपने व्हाइट का क्या रेट रखा? 7,500। 7,500 रुपए। और ये सिल्वर का? 8,000। और इनका आपके पास सेटअप लगा हुआ है क्या? नहीं तो अगर कोई ब्रीडर पेयर आपसे लेना चाहेगा तो मिल जाएगा। आप अपना नंबर बताएं तो। नंबर नहीं होता मेरे पास। तो मार्केट मार्केट में आता था आज तो आज नहीं आता हूँ। चले, अब ये लोकेशन आपकी ज्यादातर यही होती है। सलाम, कैसा है? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं। बस शकील भाई नहीं नजर आ रहे? अम्माद भाई अम्माद भाई नहीं नजर आ रहे? जी, वो भी जरा काम से गए। तो चले, जावा जो है पहले आपकी काफी लंबी लाइन होती थी। 5 फटकियां लगती थी माशाल्लाह हमारी। एक फटकी यूँ आ गई है माशाल्लाह, हमारे पास ऑर्डर ही इतना कि माल होता ही नहीं है। अभी हमारे कस्टमर आए तो उनको घर से मंगवा के फार्म से माल दे रहे हैं हम लोग। तो यहाँ बड़े एक लेकर आए वीडियो वगैरह के लिए, वरना मैं आने का कोई मूड नहीं था। अभी माशाल्लाह आप लोगों का माल सबसे ज्यादा होता है जावा जी, में, माशाल्लाह मैंने से। देखा है। और वाकई जो है आजकल जावा का और दूसरे ब्रांडों का भी मैंने देखा है कि ऑर्डर जो है कम होने की वजह से माल मार्केट में आ नहीं रहा है। नहीं आ रहा हमारे पास माशाल्लाह। ऑल टाइप ऑफ बर्ड्स होते जी। हैं, ऑल टाइप ऑफ बर्ड। जावा के अंदर माशाल्लाह हमारे पास हर तरह की आपको जावा मिलेगी जी। जी। अच्छा, इसका आपने सिल्वर जावा का आपने क्या रेट रखा था? सिल्वर जावा का हमने रेट रखा हुआ है 9,000 रुपए, मगर आपकी वीजा से लगा देंगे हम 8,500 रुपए। अच्छा, और व्हाइट जावा जो है? व्हाइट जावा का हमने रेट रखा हुआ है 8,000 रुपए, मगर आप वीजा से लगा देंगे 7,500 रुपए। और ग्रे जावा का? गिरे जावा का रेट है 6,000 रुपए का, मगर आपकी व्यूवर्स को लगा देंगे हम 5,000 रुपए। इसके साथ पाइट है, पाइट का 7,000 रुपए का, मगर आपकी व्यूवर्स को लगा देंगे 6,000 रुपए। और ये जो है फोन? फोन का एक ही पेयर पड़ा हुआ, फोन की पेयर के हम आपकी व्यूवर्स को लगा देंगे 35,000 भी है माशाल्लाह से। नीचे इसके अंदर ये बैंगलाइज है, व्हाइट बैंगलाई है, इंस्टेंट बैंगलाई है और चॉकलेटो बैंगलाई है। चॉकलेटों की पेयर के 800 रुपए और व्हाइट की पेयर के 1,000 रुपए और लिस्टेड की भी, मगर आपकी व्यूवर्स को हम जो सा पेयर ले लें 800 रुपए लगाएंगे। सही है। सही है। इसके अंदर एक पाइट डफ है, पाइट डफ के हम आपके व्यूवर्स को लगा देंगे 27,000 रुपए। सही है। तो आज ये माल लेकर आए हुए थे। आप अपना नंबर शेयर करें। हमारा नंबर है 0323299830। ये हमारा कांटेक्ट नंबर है। हमारी लोकेशन है लियाकताबाद, अलकरम स्क्वायर नियर अल्फला मस्जिद। वहाँ हमारा सेलिंग पॉइंट है। आपके जिस कस्टमर को हमसे माल परचेज करना हो, डिस्काउंट के साथ हमसे माल परचेज कर सकते हैं और इंशाल्लाह जरूर डिस्काउंट। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है भाई आपका? शान नाम है मेरा भाई। शान भाई, आज क्या लेके आए हैं? मैं लूडी केवलेंस की पेयर लेके आया हूँ। 7 मंथ के फर्स्ट ब्रीड के लिए रेडी है ना। और एग्जीबिशन का पेयर है, इसमें 2 ब्रीड कर चुका है वो। और कैनेरी का पेयर है इसमें एक। कैनेरी का मेल जो है फुल सिंगिंग है। कोई अगर मेल लेना चाहेगा तो खाली मेल भी उसको मिल जाएगा, फीमेल जो लेना चाहेगा उसका अलग अलग भी दे देगा। और ये भी ब्रीडर पेयर है कैनेरी का? ब्रीड पेयर 2 ब्रीड कर चुका है। और ये जो लेडी गोल्डन है, ये आपने अपने पास रखी हुई है या आपने खरीदी है? मेरे घर की ब्रीड है ये, और मेरे पास पेयर हैं, उससे पोस्टिंग करा के उन्होंने निकाले हैं, तो तैयार है। ये 7 महीने के हैं, तैयार, मतलब फर्स्ट ब्रीड के लिए रेडी है। तो ये कितना टाइम लेते हैं? तकरीबन 7, 8, 9 महीने में फर्स्ट ब्रीड करते हैं? फर्स्ट ब्रीड कर देते हैं, 9 महीने में कर देते हैं। आप नंबर शेयर करें अपना। 0303 2790 255। कहाँ रहते हैं? मैं बफर